घोड़ा क्यों नहीं थकता? घोड़े की बनावट ही कुछ ऐसी होती है जिसकी वजह से वह लंबे काल तक बैठ या लेट नहीं सकता। बैठने की स्थिति में शरीर का पूरा भार गर्दन और पेट के मध्य भाग पर आ जाता है, जो उसके श्वसन तंत्र पर दबाव डालता है और श्वास लेने में कठिनाई होती है और हवा ठीक से फेफड़ों तक नहीं पहुंच पाती। इसलिए कुछ ही देर में वह उठ खड़ा होता है।